हेलो विद्यार्थियों। इस वीडियो को बनाने का मकसद है कि जो एसएससी सीजीएल 2018 का टायर 3 जिसे हम डेस्क्रिप्टिव भी बोलते हैं, बहुत से हिंदी विद्यार्थी होते हैं जिनको प्रॉपर मटेरियल नहीं मिल पाता या कोचिंग भी करते हैं तो हिंदी के लिए प्रॉपर कोचिंग में भी गाइडेंस नहीं मिल पाती। तो मेरा उद्देश्य इस वीडियो के थ्रू ये रहेगा कि हम हिंदी माध्यम के जो बच्चे हैं जो हिंदी में लिखते हैं सीजीएल में निबंध वगैरह, तो उनको एक प्लेटफ़ॉर्म उपलब्ध किया जाए करवाया जाए, एक उनके बीच में एक ब्रिज बनाया जाए, जिससे कि वो अपने निबंध जो खुद घर पे खुद से तैयारी करते हैं, वो एक-दूसरे के साथ शेयर कर सकें और एक-दूसरे से सीख सकें। तो मैंने एक एसएससी सॉल्यूशंस नाम से एक जो अपना टेलीग्राम होता है, उस पे ग्रुप बनाया है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप मिल जाएगा। उस पे आप अपने लिखे हुए निबंध शेयर कर सकते हैं और मैं भी लिखूँगा, वो भी आपके साथ निबंध आपके साथ शेयर कर दूँगा। तो आप उस लिंक पे जाके वो ग्रुप अपना जॉइन कर सकते हैं। और म मैंने इस एग्ज़ाम का मुझे एक्सपीरियंस भी है। मैंने किसी एक कोचिंग में थोड़ी कोचिंग भी करी थी, 15-20 दिनों का उसका बैच था, पर उस कोचिंग में कुछ ख़ास नहीं था। मतलब वो बस फ़ीस ले रहे थे और एकदम रफ़ टफ़ बता रहे थे, कुछ ज़्यादा ख़ास उन्होंने फ़ीस लेके कुछ करवाया नहीं। तो फिर मैंने अब हिंदी की कुछ बुक्स पढ़ी हैं निबंध के बारे में जानकारी लेने के लिए। फिर भी मैं इतना अच्छा लेखक नहीं हूँ, बस एक एवरेज सा लिखता हूँ या उससे भी कम लिखता हूँ। मैं सीएचएसएल 2017 एग्ज़ाम दे चुका हूँ, जिसमें मेरे ज़्यादा नंबर तो नहीं थे, 53 आए थे। और सीजीएल 2018 का मैं भी दूँगा और सीएचएसएल 2018 का डिस्क्रिप्टिव अभी हुआ था, वो भी मैंने दिया है। तो एग्ज़ाम के किस तरह से होता है उसके बारे में तो मुझे ठीक-ठाक एक्सपीरियंस है। तो इ इसीलिए मैं कि आपके बीच में एक ब्रिज बन सके और इस वीडियो में एक निबंध भी हम डिस्कस करते हैं, जो दिल्ली में भी पॉल्यूशन की स्थिति है अपने शहरों में, उसके ऊपर वो बनाया गया है। इसकी फ़ोटो आपको ग्रुप में मिल जाएगी। तो चलिए वो निबंध हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि हम कोई भी निबंध लिखते हैं, तो उसमें जो हमें उसकी हेडिंग दी जाती है पेपर में, उसको हमें ध्यान से पढ़ना होता है, उसके हर एक वर्ड को समझना होता है। तो ये तो है आप जनरली जो निबंध इसमें हम बात करेंगे राजधानी दिल्ली में प्रदूषण के बारे में। तो हो सकती है मेरी वर्तनी में कुछ अशुद्धियाँ हों, मैं बहुत दिनों से हिंदी नहीं लिख रहा हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम जब भी निबंध लिखते हैं तो हमें उसके बारे में थोड़ी प्रस्तावना जिसको बोलते हैं हिंदी में जो भूमिका बोलते हैं, उसके बारे में भूमिका बनानी चाहिए। वो भूमिका कैसी भी हो सकती है, जैसे कि वर्तमान में जो अखबार होते हैं उनमें कोई समाचार चल रही न्यूज़ चल रही हो, उससे उठा सकते हैं। जैसे कि आजकल दिल्ली में प्रदूषण के बारे में रोज़ अखबारों में आती है कि दिल्ली में दिवाली के बाद प्रदूषण बढ़ गया, पराली के कारण प्रदूषण बढ़ गया। तो वहाँ से आप कैसे भी शुरू कर सकते हैं। फिर इस प्रदूषण के कारण क्या-क्या समस्या उत्पन्न हुई, इस प्रदूषण के कारण क्या हैं और इस उसके बाद हम करेंगे भाई ये प्रदूषण हो तो गया पर उसको हम कैसे कम कर सकते हैं, ठीक है? और उसके मतलब उसके निवारण के उपाय क्या हैं? और उसके सबसे अंत में हम ये भी लिख सकते हैं कि भई सरकार इसके लिए क्या-क्या प्रयास कर रही है, क्योंकि हमें सरकार के बारे में बताना हो कि सरकार कर रही है या कुछ नहीं कर रही होती है। लास्ट में हमें लगभग पॉजिटिव सा थोड़ा बनाना होता है। वो तो और आपकी सोच है। सरकार उसके लिए क्या प्रयास कर रही है और क्या काम सरकार उसके लिए कर रही है, वो लिखेंगे। और क्या-क्या और करना चाहिए सरकार को, वो भी लिख सकते हैं। और लास्ट में हम अपने यहाँ से सामूहिक दायित्व है, उसके बारे में हम बता सकते हैं। तो ये आप थोड़ा खुद से यहाँ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। ये मैं आपको ग्रुप में भी उपलब्ध करवा दूँगा। तो हर 3-4 दिन से मैं आपको अगर आप वीडियो चाहें तो वीडियो उपलब्ध कराऊँगा, वरना ग्रुप में फ़ोटो तो आपके पास आ ही जाएगी। और कुछ अच्छा लगेगा मेरे को या आपको कुछ अच्छा लगे तो आप भी उस ग्रुप में वीडियो बना के भेज सकते हैं। हम यूट्यूब पे अपलोड कर देंगे कि कोई जो जो बंदा जिसकी हिंदी अच्छी हो, वो कमियाँ ढूँढ सकता है किसी निबंध में कि ये ऐसी-ऐसी आपको दिक्कत नहीं करनी। तो हम सब मिलके एक अपना अच्छा ग्रुप बना सकते हैं और एक अच्छे नंबर ला सकते हैं। तो ये मेरा लगभग 3 पेज मैंने थोड़ा बड़ा लिखा है, क्योंकि जब हम लास्ट तक लिखेंगे, तो आप इसको और छोटा कर सकते हैं। तो ये इसकी फ़ोटो आपको ग्रुप में मिल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों।